न्यू केजीज का काम हमने शुरू करवा लिया और इसमें हमें क्या क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ी मैं आपको बताता हूँ इस वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। न्यू केजीज बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ लकड़ियाँ, उसके बाद चाहिए हमें कुछ अच्छी क्वालिटी की ईंटें और टाइल्स। सब चीज़ें लाने के बाद हम एक अच्छे से मजदूर को ले आए। आप दोस्त सोचते होंगे कि ये वीडियो इतने दिनों बाद क्यों बना रहा है, क्योंकि यार दोस्तों आपको पता है गर्मी बहुत होती है, जिसकी वजह से सुबह सुबह उठा नहीं जाता और इस तरह के मौसम में काम भी करवाया नहीं जाता। अगर आप दोस्त नए केजीज के अंदर मुर्गियों का नया लांगा देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाजमी फॉलो कीजिए। तो मिलते हैं हम इंशाल्लाह कल। ओके फिर।